नमस्कार दोस्तों। गर्मा गर्म स्वाद की तलाश में है तो आपका स्वागत है भाटी कचौरी वाला बोरुंदा में। पिछले 20 सालों से हम परोस रहे हैं कुरकुरी कचौरी, स्वादिष्ट मिर्ची बड़ा, ताजी पकौड़ी, मसालेदार कोफ्ते और हमारी खास मगर की कचौरी। रोजाना सैकड़ों लोग यहाँ आते हैं और हमारे स्वाद को पसंद करते हैं। अगर आप बोरुंदा या आसपास रहते हैं तो एक बार जरूर आइए और खुद स्वाद का अनुभव कीजिए। भाटी कचौरी वाला, 20 साल का भरोसा, देसी